अगर आपके भी शोल्डर में ऐसे आवाज़ हो रही है तो कुछ चीज़ों का ध्यान रख सकते हो। मोस्टली डेस्क जॉब या ज़्यादा सिटिंग की वजह से हमारा पोस्चर थोड़ा सा हंस्ड हो गया है, उसके कारण शोल्डर्स इंटरनली रोटेट हो गए हैं। सो उस केस में शोल्डर्स को पीछे ऐसे पुल करके और तभी एक्सरसाइज परफॉर्म करनी है। इसमें आप रिस्ट को थोड़ा सा बाहर की तरफ भी रोटेट कर सकते हो, कुछ इस तरह। अगर आप ये करके करोगे कहीं ना कहीं शोल्डर में वो आवाज़ होगी, हो सकता है पेन भी हो। हमेशा ऐसे